अभी जिंदा हूं तो बात कर लिया करो। मरने के बाद मैंने बात करनी शुरू की तो ताबीज बनवाते फिरोगे। जब भी अपने दोस्तों को ऑनलाइन देखता हूं तो दिल में बहुत सुकून होता है कि मैं अकेला ही निकम्मा नहीं बैठा हूं। काम धंधा तो इनके पास भी नहीं है। जब रिचार्ज के पैसे बढ़ाकर जनता के प्राण ही लेने थे तो कंपनी का नाम जियो क्यों रखा, मरो रखना चाहिए था। एक लड़का राम मंदिर गया और रोने लगा, हे राम मेरी गर्लफ्रेंड खो गई। राम जी बोले, पास वाली हनुमान मंदिर में जाके FIR दर्ज करवा, मेरी वाली भी उसी ने ढूंढी थी। ये रिश्तेदार भी अजीब होते हैं गाइस। वीडियो इंस्टाग्राम पर देखते हैं और कमेंट घर पे जा जाके कर रहे हैं। सालों यहाँ करो ना।